आप सभी देखोगे? ये देखो मेरे हाथ में और इस दीदी के हाथ में क्या है? कठपुतलियाँ। क्या है? इसका नाम है प्रिया। प्रिया नाम है इसका। ये है प्रिया के मम्मी पापा। अब मैं आपको कहानी सुनाना शुरू करती हूँ। मैं प्रिया हूँ। मैं नर्सरी क्लास में पढ़ती हूँ। प्रिया बहुत ही जिद्दी बच्ची है। जिद्दी यानी कि जो किसी की भी बात नहीं मानती। ये प्रिया के मम्मी पापा हैं। प्रिया के मम्मी पापा हैं। आज जब प्रिया स्कूल से वापस आई तो कहने लगी, मम्मी मम्मी पापा पापा, मम्मी मम्मी पापा पापा, मेरी दोस्त के पास एक कुत्ता है, मुझे भी कुत्ता ला कर दो। मम्मी पापा बोले, प्रिया बेटा हम तुम्हें कुत्ता तो लाकर दे देंगे, कुत्ता तो लाकर दे देंगे, लेकिन तुम्हें हमारी प्रत्येक बात माननी पड़ेगी। प्रिया बोली, पापा आपकी प्रत्येक बात तो मैं मानती हूँ। फिर मम्मी पापा बोले, प्रिया बेटा जब हम तुम्हें स्कूल जाने के लिए उठाते हैं, स्कूल जाने के लिए उठाते हैं तो तुम कहती हो, नहीं नहीं पापा आज मैं स्कूल नहीं जाना, नहीं नहीं पापा मैंने खाना नहीं खाना, नहीं पापा मैंने स्कूल का काम नहीं करना। जब तुम जिद करती हो तो हमें बुरा लगता है। प्रिया बोली, पापा तो मैं क्या करूं कि आप मुझे कुत्ता ला कर दे दो। मम्मी पापा बोले प्रिया के, हम तुम्हें कुत्ता तभी ला कर देंगे अगर तुम हमारी प्रत्येक बात मानो। प्रिया ने कहा, ठीक है पापा आज से मैं आपकी हर बात मानूंगी। मम्मी पापा ने जब प्रिया को सुबह उठाया, क्या किया? उठाया तो प्रिया झट से उठ गई और ब्रश भी किया, नहाने भी लगी और स्कूल जाने के लिए पापा को कहने लगी, पापा पापा मुझे स्कूल जल्दी छोड़ कर आओ। मम्मी ये देखकर हैरान हो गई कि प्रिया कितनी अच्छी बच्ची बन गई। तो मम्मी पापा ने आपस में बातचीत की कि अगर प्रिया अच्छी बच्ची बन गई है तो हम इसे एक अच्छा सा प्यारा सा नन्हा सा कुत्ता ला कर देंगे। एक दिन मम्मी पापा बाजार गए, वहां से एक देखो सुंदर सा कुत्ता लेकर आए और आकर जब प्रिया को दिखाया कुत्ता तो प्रिया कितनी खुश हो गई कि पापा ने मुझे कुत्ता लाकर दे दिया है। और प्रिया ने कुत्ते के साथ खेलना शुरू कर दिया। मम्मी पापा ये देखकर बहुत खुश थे कि प्रिया ने हमारी बात मान ली और कुत्ते को भी अच्छी अच्छी बातें सिखाने लगी, जैसे खाना खाना, किसी को देखकर ना भौंकना। ठीक है, उसके बाद क्या किया? मम्मी पापा ने प्रिया को अपने पास बुलाया और प्रिया को कहा कि बच्चे तुम देखो, जैसे आपने अपनी जिद करने की गंदी आदत छोड़ दी है, वैसे ही आप अपनी खाना ना खाने की, बड़ों की बात ना मानने की ये गंदी आदत भी छोड़ दो। आप सभी को भी प्रिया के मम्मी पापा और प्रिया यह बात समझाना चाहते हैं कि आप भी अपने मम्मी पापा की प्रत्येक बात माना करो, उनकी सभी बातें मानकर अच्छे बच्चे बन जाओ। सभी बनोगे अच्छे बच्चे।